हेलो। हेलो मैम। हाँ। मेरा बच्चा कल अस्पताल से डिस्चार्ज हो गया है। ओके। बट वो सुबह से ठीक रहा है, उसको स्नीजिंग हो रही है। ओके। तो ये मुझे बहुत टेंशन हो रही थी कि कोई सर्दी या ऐसा कुछ तो नहीं है। ओके, सो न्यूबॉर्न बेबीज जो होता है ना, उनको स्नीजिंग होना कम्प्लीटली ओके, मतलब कॉमन होता है। उनका जो नेसल पैसेज होता है वो क्लीन करते हैं स्नीजिंग से। ओके, सो अगर उसके साथ कोई इन्फेक्शन के साइन नहीं है, जैसे कि कंजेशन, फीवर, तो फिर आपने स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं होती है। और स्पेसिफिकली अगर ऐसा कुछ साइंस दिख रहे हैं तो फिर आप बताइए, या फिर आप आपके पीडियाट्रिशियन को दिखा के आना है। ओके। ओके मैम, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ ठीक रहा है। ओके, सो आई डू अंडरस्टैंड कि आपको स्ट्रेस होता है इस चीज से, बट नॉट टू वरी, इट इज कम्प्लीटली नॉर्मल। ओके। ओके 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 यस। मैम, ओके ओके। मैम। बाय।